Now topic is about Anthoceros reproduction. So generally Anthoceros के reproduction के बारे में अगर हम बात करें, so they have all the three mode of reproductions, that is vegetative, asexual and sexual. Okay, but यहाँ पे हम लोग पहले vegetative, then sexual और बाद में इसका spore phase जो है उसके बारे में discuss करेंगे. Okay, the very beginning it is about the vegetative reproduction. अगर हम vegetative reproduction की बात करें तो यहाँ पे भी वही सारे mode of reproductions मिल जाते हैं, वही सारे स्टेप्स मिल जाता है. लाइक दे हैव द एडवेंटेजियस ब्रांच फॉर्मेशन, दे हैव ट्यूबर फॉर्मेशंस, दे हैव एपिकल ग्रोथ. सो दिस आर वेरी कॉमन इन दिस एंथोसेरस आल्सो एज लाइक द मेंबर्स ऑफ रिक्सिया मार्टिन्स. ओके, नाउ हियर प्योरली वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. उसके बाद हम देखेंगे किस तरह से द एंड प्रोडक्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दैट इज जायगोट, आगे स्पोरोफाइट बना रहा है एंड देन स्पोरोफाइट किस तरह से स्पोर बना रहा है. So that will be again in the topic. So let's begin it with the sexual reproduction. So we all know when it is about sexual reproduction, the main reproductive parts we have for the male and female reproductive organs are respectively antheridia and acheronia. So generally the male reproductive organ is known as antheridia. The antheridia कहाँ पे हो रहा है? Thallus के dorsal surfaces में. और ये किस तरह से arranged हो रहा है? ये generally हाइपोडर्मल इनपोजिशंस का ओरिजिन होता है. ठीक है, मतलब एपिडर्मस लेयर के जस्ट नीचे जो सेल होते हैं वहां से इनका ओरिजिन होता है. पहले तो ये एक चेंबर बना लेते हैं, इस चेंबर के अंदर हम लोग देख सकते हैं एंथेरिडिया होते हैं. राइट, सो इनसाइड दिस चेंबर व्हाट इज कॉल्ड एंथेरिडियल चेंबर, यू कैन सी हमारे पास क्या है, एंथेरिडियल चेंबर है. एंड इनसाइड दिस एंथेरिडियल चेंबर यू कैन सी दैट इज दिस स्पेस, सो दैट इज कॉल्ड एंथेरिडियल चेंबर. ये कोटेड होते हैं ना, एंड इनसाइड दिस कोट यू कैन सी दिस आर द एंथेरिडिया. राइट, ओके, इन ईच एंथेरिडियम दे हैव टू पार्ट्स, अ बेसल स्टॉक, यू कैन सी हियर इट इज अ स्टॉक, एंड अ बॉडी पार्ट इज हियर. ओके, सो दैट इज व्हाट द बॉडी. नाउ दिस एंथेरिडिया दे हैज अ सिंगल, this antheridia it has a single jacket, one cell layer thick jacket, and this jacket ke andar hume kya milega, hume milega enterocytes. Right, enterocytes kaun hai, inko hum log kehte hain enterozoid mother cells. Right, and ye enterozoid mother cells aage either it is directly converting into enterozoids or sometime participates in division and form the enterozoids. Enterozoid kaisa structure hai, it is elongated, little bit spiral, and it has flagella. So that is all about the antheridia. So antheridia and its product antherozoid. Okay, next. So next it is about the female reproductive part. So as we all know, the female reproductive part is what known as archegonia. Before going to see about archegonia, let's see antheridia का कुछ real photographs हमारे पास. So it will be very useful to you people. You can see that is the thallus in transverse section, and in this thallus it is what the chamber, antheridial chamber, and inside chamber there are the antheridia. Antheridia से antherozoids बनेंगे. Same photograph is also here. You can see same now, but it is little bit clear. हम देख सकते हैं यहाँ पे. Chamber is very clear. We can see that in the chamber a space is there, and antheridia are also very clear. And even you can see the stalks. हमें stalk भी दिख रहा है. That stalk is a multicell or multicellular structure. So that is all about the antheridia. अब हम लोग आगे देखते हैं archegonia के बारे में. ठीक. So archegonia कैसे होगा? It is actually acropetal in succession. ये भी dorsal surface में ही होगा, but acropetal होगा इसका arrangement. मतलब ये धीरे-धीरे क्या होगा? Center zone जो होगा thallus का, उससे periphery के तरफ इसका arrangement होगा. So generally अगर archegonia में बात करें, इसका origin होता है epidermal in origin. मतलब epidermal cells ये direct develop हो सकता है. ठीक है? यहाँ पे archegonia का structure
सिमिलर होगा एज लाइक द टिपिकल स्ट्रक्चर ऑफ आर्किगोनिया वी नो अबाउट. ओके सो यू कैन सी हियर अ सिंगल आर्किगोनिया इज विद दिस टू पार्ट्स द लोअर वन वेंटर दैट इज द सोलन पोर्शन एंड अपर वन पोर्शन इज द नेक. यहां पे नेक के अंदर हम लोग देख सकते हैं कुछ 4 टू 5 नंबर ऑफ नेक कैनल सेल्स आर देयर. एंड अगर वेंटर का हम बात करें तो वेंटर पे एक सिंगल वेंटर कैनल सेल होगा और नीचे क्या होगा एक बड़ा सा एग सेल होगा और यू कैन सी अ लार्ज एग सेल. ओके सो दैट इज ऑल अबाउट द आर्किगोनिया. एट द टॉप इफ यू ऑब्जर्व हमें दो पावर सेल्स भी मिल जाएंगे बड़े ही आसानी से. क्लियर. जब ये मैच्योरिटी हो चुका है अब फर्टिलाइजेशन की तरफ जाएगा कि ये सारे पार्टिसिपेटरी सेल्स इनसाइड नेक एंड इवन वेंटर में भी वेंटर कैनल सेल मतलब नेक कैनल सेल एंड वेंटर कैनल सेल सारे सेल्स क्या होता है इट इज समहाउ इन व्हेन इट कम्स इन कांटेक्ट विद वाटर ये थोड़ा बहुत ये वाटर के साथ डिसॉल्व होता है और एक न्यूक्लियोजिनस मैट्रिक्स प्रोड्यूस करेंगे जिस मैट्रिक्स से एंथ्रोजॉइड एंट्री कर पाए ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन. सो दैट इज ऑल्सो हियर वी विल सी. ओके सो दैट इज आर्किगोनिया. इफ वी वॉन्ट टू डिस्कस ए रियल फोटोग्राफ अबाउट आर्किगोनिया वी वॉन्ट टू सी इट वी हैव इट वी कैन सी दैट इज व्हाट द आर्किगोनिया. यू कैन सी एट द टॉप ऑफ द थैलस ये थैलस का टर्मिनल पोर्शन है मींस द अपर एपिडर्मिस. थैलस के ऊपर यहां पे बड़ा ही क्लियरली हमें दिख रहा है दैट इज व्हाट द आर्किगोनिया. आर्किगोनिया के अंदर हमें यहां पे बड़ा सा एग दिख रहा है वेरी क्लियर और उसके ऊपर हमें क्या दिख रहा है दैट इज व्हाट वेंटर कैनल सेल और टॉप पे जितना भी छोटा छोटा सेल्स दिख रहा है सारे के सारे सेल्स कौन है दिस ऑल आर द नेक कैनल सेल्स राइट. सो थिंग्स आर वेरी क्लियर हियर इट इज अ रियल फोटोग्राफ ऑफ आर्किगोनिया. नेक्स्ट इट इज अबाउट द फर्टिलाइजेशन. सो फर्टिलाइजेशन के लिए कुछ ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज है जनरली फर्टिलाइजेशन इन प्रेजेंस ऑफ वाटर होगा एंड दिस प्रेजेंस ऑफ वाटर इफ वी आर इन रेनी सीजन सो इट इज वेरी गुड वेरी बेस्ट सीजन फॉर देम. नहीं तो इन प्रेजेंस ऑफ ड्यू ये भी एक अवेलेबिलिटी दे सकता है इसको एंथ्रोजॉइड्स को मूवमेंट करने के लिए. तो एंथ्रोजॉइड विल मूव एंड रीच टू द आर्किगोनिया. पानी के कॉन्टेक्ट में आते ही पावर सेल्स का ओपनिंग हो जाना और नेक कैनल सेल्स और वेंटर कैनल सेल धीरे धीरे पानी के कॉन्टेक्ट में क्या हो जाएगा म्यूसिलेजिनस मैट्रिक्स प्रोड्यूस करेंगे और उस मैट्रिक्स से होते हुए एंथ्रोजॉइड बड़े ही आसानी से वेंटर्स के अंदर जाएंगे और फर्टिलाइजेशन कर देंगे. सो दैट इज हाउ फर्टिलाइजेशन विल ऑकर एंड दैट इज द प्रोडक्ट ऑफ दिस फर्टिलाइजेशन यू आर गोइंग टू गेट द जायगोट. सो दैट मच इज अबाउट द फर्टिलाइजेशन and you can say sexual reproduction and fertilization.